आज को चलो अयोध्या धाम। एक मिनट, तुम लोग क्या कर रहे हो? दोस्तों, कुछ लोग अयोध्या जाने के लिए रैली निकालते हैं। तभी एक छोटा मुस्लिम लड़का इन लोगों से खाने के लिए कुछ मांगता है, क्योंकि इसके भाई ने इसे घर से निकाल दिया होता है। तभी इस बुजुर्ग आदमी ने इसे 100 का नोट देकर इसे अयोध्या जाने के लिए रैली में बोलता है। तभी इस आदमी के साथ वाली लड़की बोलती है, पापा आप ये क्या कर रहे हो, ये दूसरे धर्म का है। लेकिन इस दरियादिल इंसान ने अपनी बेटी से बोलता है, सबसे बड़ा धर्म इंसानियत का होता है। और ये बात बोलते ही वहाँ से सभी लोग रैली में निकल जाते हैं। लेकिन तभी रास्ते में इस मुस्लिम लड़के का बड़ा भाई रैली रुकवाकर भरा बुरा बोलने लगता है। लेकिन कुछ देर बाद इसका छोटा भाई सब कुछ बता देता है और सब लोग फिर अयोध्या मिलकर जाते हैं।